फ्रेंड, वेलकम बैक टू चैनल माई फ्रेंड। आज मैं बनाऊंगी आलू की पूरी। उसके लिए मैंने लिया है कढ़ाई, गैस पे हम चढ़ा देंगे और इसको गरम करेंगे। इसमें डालेंगे सरसों का तेल। फ्रेंड, इसमें डालेंगे खड़ी धनिया, एक स्पून जीरा, एक सूखा मिर्चा, मंगरई, अजवाइन, अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट। इसमें नमक भी। एक स्पून हींग, काश्मीरी लाल मिर्च, धनिया पाउडर, गरम मसाला। नमक नहीं डालेंगे फ्रेंड, अदरक लहसुन में मैंने नमक डाल के कूटा था। थोड़ा सा हल्दी। इसमें ऐड करेंगे आलू भूनने के लिए। इसको मिक्स करेंगे सर। इसको 5 मिनट हम भूनेंगे। इसमें ऐड करेंगे धनिया पत्ता। अब इसको उतार लेंगे, गैस बंद कर देंगे फ्रेंड। ये भुना गया है फ्रेंड। ये देखिए, मैंने इसको निकाल के रख दिया। इसको हम ठंडा करेंगे फ्रेंड। इसमें डालेंगे तेल गर्म होने के लिए। तो सारे
फ्रेंड इसी तरह सारा बना लेंगे। तेल को चेक करते हैं फ्रेंड गर्म हुआ कि नहीं। तेल हमारा गर्म हो गया, इसमें हम कचौड़ी को डाल देंगे आलू। इसको हम पलट देंगे। फिर इसको हम निकाल लेंगे। बेटा सोच पहले स्कूल का। फिर ये देखिए फूली फूली कचौड़ी हमारी। फ्रेंड ये देखिए हम सारा कचौड़ी छान लिए हैं आलू की। फ्रेंड अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए और ज़्यादा से ज़्यादा वॉच करिए। फ्रेंड हम चटनी नहीं बनाए क्योंकि लेट हो रहा है, गौरी को स्कूल जाना है। हम लोग इसको टमेटो केचप या ग्रीन चिल्ली के साथ खाएंगे। ठीक है फ्रेंड, बाय। फ्रेंड मिलते हैं अगले वीडियो में।